हाय दोस्तों, सचिन ब्लॉग्स वाईटी चैनल में आप सबका स्वागत है गाइस। कैसे हो फिर सभी के सभी यार, बताओ एक नंबर का। कमेंट लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना, पहले बता दे रहा हूँ मैं। अच्छा भाई, फ्लिपकार्ट से मंगाया था ये एंटी का ये स्पोर्ट गेमिंग वाला कीबोर्ड और साथ में माउस भी था। ऑफर में लगा था तो मस्त में ले लिया। अपने को प्राइस है 807 रुपये कुछ तो पड़ा था इसका, दोनों साथ में डिलीवरी चार्जेस सब लेके। तो गाइस देखो, अभी खोलते हैं अपन इसके अंदर एकदम मस्त। और अभी तो रुको, कैसा क्या फीचर इसका पूरा बताता हूँ गाइस, देखते रहो, आगे बने रहो चैनल पे। ऐसे वीडियोस के लिए लाइक एंड कमेंट कर दीजिए गाइस। और ANTE स्पोर्ट KM 1600 है इसका नाम पूरा, और इसको अभी जाके सर्च भी कर सकते हो। 800 रुपये का कुछ है ये प्राइस इसका। तो गाइस आ जाओ, देखते हैं। ये स्पोर्ट माउस, उसके बाद कीबोर्ड और ये वारंटी कार्ड और इसके फीचर्स के लिए बताया जो भी। वेलकम टू ANTE आर्ट्स गेमिंग कुछ चली क्या उसका। और फिर देख सकते हो वाउचर वारंटी कार्ड है और गाड़ी प्यारा है एक नंबर। ANTE स्पोर्ट्स गेमिंग करके लिखा है ये, देख सकते हो। अभी इसको लाइट इसका दिखते हैं, लाइट का चालू करते हैं इसको। चलो आवे, लाइट चालू करके देखते हैं उसके बाद कैसा दिखता है। आज चलो दिखाता हूँ गाइस। चालू करने के बाद ऐसा कुछ दिखता है, देख सकते हो। 1 मिनट को लाइट में बंद करता हूँ। लाइट बंद करूँगा तो मस्त दिखेगा एकदम। देखिए भाई कैसा दिख रहा है, मस्त दिख रहा है ना एक नंबर। कमेंट करके बता दो भाई। ये ऑन ऑफ का बटन है इसका, लाइट ऑन ऑफ का। तो ऐसे देख सकते हो, आराम से मज़ा है। गेमिंग अनलिमिटेड है जो भी लिखा है, ज़्यादा कुछ नहीं। ANTE स्पोर्ट्स मस्त दिख रहा है, कलरिंग एकदम नंबर है भाई, एक नंबर। कुछ भी बोलो भाई, दिल जीत लिया इधर पे भाई इसने, क्या ही बताओ। आज अभी गेमिंग क्या है खतरनाक होने वाला। अपना गेमिंग लेवल तो हाई लेवल अभी देगा गाइस। बने रहो और ऐसे वीडियोस के लिए लाइक एंड कमेंट कर दिया करो गाइस। आज का वीडियो इधर तक ही था, मिलते हैं अगले नए वीडियो के लिए। तब तक के लिए बने रहो, लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना गाइस, एक बार और बता रहा हूँ। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।